हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ दोस्तों आपके लिए सोलर वाटर गीजर दोस्तों। ठीक है, जैसा कि आप जानते हैं कि ठंड आ चुकी है दोस्तों, ठंड आने वाली है और अब सबको गर्म पानी की जरूरत पड़ने वाली है दोस्तों। किचन में, वॉशरूम में, हर जगह आपको गर्म पानी की जरूरत पड़ेगी क्योंकि ठंड आने वाली है दोस्तों। तो मैं आपके लिए एक बेहतरीन सोल्यूशन लेके आया हूँ, वो है सोलर वाटर गीजर। ठीक है दोस्तों, अब आपको ना तो बिजली कट से परेशान होना पड़ेगा, ना तो बिजली का इंतजार करना पड़ेगा और ना ही बिजली बिल के लिए टेंशन लेना पड़ेगा दोस्तों। ठीक है, क्योंकि ये है फ्री ऑफ कॉस्ट। बस एक बार पैसा आप इन्वेस्ट करो, उसके बाद आप सालों साल तक गर्म पानी का इस्तेमाल करते रहो। आज के समय में टेक्नोलॉजी बहुत ही आगे आ चुकी है दोस्तों, तो इसी टेक्नोलॉजी की वजह से हमारी जरूरतों को पूरा भी किया जा रहा है दोस्तों। हमारी जरूरतें और आसान भी हो रही हैं और बहुत सारे खर्च को भी कम किया जा रहा है। जैसे कि बिजली का बिल, अगर से आप गीजर चलाते हो, इलेक्ट्रिक गीजर चलाते हो, तो बिजली का बिल काफी ज्यादा आता है दोस्तों। ठीक है, ठंड के मौसम में, क्योंकि ठंड से हमको बचने के लिए गर्म पानी चाहिए और और बाकी किचन में यूज करने के लिए गर्म पानी चाहिए। हर जगह गर्म पानी की जरूरत होती है, तो गर्म पानी बहुत जरूरी हो जाता है। उसकी वजह से बिजली बिल बहुत ज्यादा आता है। और आजकल दोस्तों बहुत सारे अलग अलग मीटर आ गए हैं, प्रीपेड मीटर है, इसकी वजह से और भी लोग ये तो उसका सोल्यूशन है दोस्तों। हर चीज मतलब हर चीज को बचाने का ये एक सोल्यूशन है दोस्तों, सोलर वाटर गीजर। ठीक है, इस गीजर का आप इस्तेमाल करके आसानी से बिजली बिल और बहुत सारी परेशानियों को, बहुत सारी अपनी बचत कर सकते हैं आप दोस्तों। ठीक है, आइए जानते हैं इसके बारे में। जैसे कि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो सोलर वाटर गीजर है, ये उसके साथ टैंक के साथ ही इसमें सोलर अटैच रहता है दोस्तों, पूरा सेट आता है। ठीक है ना, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, मैं अलग अलग मॉडल दिखा रहा हूँ। अब इसके लिए एकदम टेंशन मत लीजिए कि आपको इसको अलग से सोलर पैनल लगाना पड़ेगा या जो आपके पास पहले से सोलर लगा हुआ है उसमें इसको अटैच करना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये पूरा अलग सिस्टम ही काम करेगा दोस्तों। इसका एक अलग से सेटअप ही है पूरा, जो कि आपको आसानी से आप अपने छत पे लगा सकते हो और गर्म पानी का आनंद ले सकते हो। दूसरी चीज है दोस्तों कि ये आपका जो वाटर गीजर है, सोलर वाटर गीजर है दोस्तों, ये 50 से 70 डिग्री पानी को गर्म कर देता है। लोग अपने थर्मस में दोस्तों पानी को डालते हैं तो वो 12 घंटे 11 घंटे गर्म रहता है। उसी तरह से ये सोलर वाटर हीटर गीजर भी है, जो पानी गर्म होने के बाद काफी लंबे वक्त तक पानी को गर्म ही रखता है। गीजर को दोस्तों दो प्रकार में, दो टेक्नोलॉजी में पेश किया गया है मार्केट में। एक है दोस्तों की पानी को गर्म करने का, और एक मॉडल है दोस्तों उसको वो पानी को ठंडा रखता है। जैसे हमारे देश में हमारे दुनिया में बहुत सारे ऐसी जगह हैं, बहुत सारे ऐसे प्रदेश पाए जाते हैं जहाँ पे गर्मी पड़ती है, दोपहर में बहुत ज्यादा पानी गर्म हो जाता है। ठीक है, और बहुत सी ऐसी जगह जहाँ पे ठंड पड़ती है, पानी बहुत ठंडा रहता है। तो मार्केट में दो टेक्नोलॉजी लॉन्च की गई है, एक पानी को गर्म करेगी, एक पानी को ठंडा रखेगी दोस्तों। ठीक है, तो मैं अभी मतलब ठंड का मौसम शुरू होने वाला है, तो ठंडे गर्म पानी के लिए बात करने वाला हूँ कि गर्म पानी कैसे होगा दोस्तों। ठीक है, तो ये गर्म पानी दोस्तों 50 से 70 डिग्री पानी को गर्म कर देता है। बहुत ही अच्छी टेक्नोलॉजी है दोस्तों, बहुत ही अच्छा है। आप मुंबई में और बहुत सारी जगहों पे आप देखेंगे तो ज्यादातर लोगों ने इस चीज का इस्तेमाल किया और बहुत ही अच्छा इसका रिव्यू है दोस्तों, बहुत ही अच्छा इसका रिस्पॉन्स है। ठीक है, आप भी अपने घर पे लगाएं और बहुत सारी बिजली बिल से बचत करें और बिजली बिल का टेंशन छोड़ें दोस्तों। इसको दोस्तों 100 लीटर से लेके 500 लीटर तक में लॉन्च किया गया है मार्केट में। 100 लीटर का है, 200 लीटर का है, 300 लीटर का है, 400 लीटर का है, 500 लीटर का है दोस्तों। ठीक है, अब जितनी आपकी जरूरत है, जिस हिसाब से आपकी फैमिली है, जितना आपको गर्म पानी की जरूरत है, उस हिसाब से आप इसको लगा सकते हैं दोस्तों। ठीक है, और इसको किस कंपनी ने बनाया दोस्तों, कितना इसका प्राइस है, कैसे इसको आपको इंस्टॉल करना है, कैसे इसको लगाना है, बिना किसी की मदद से आप अपने लोकल किसी बंदे से किस तरह से इंस्टॉल कर सकते हैं, उसके बारे में दोस्तों मैं अगले वीडियो में बताने वाला हूं। क्योंकि पूरा सिस्टम इसी वीडियो में बताऊंगा दोस्तों तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। आप मेरा अगला वीडियो जरूर देखें, ताकि उसमें आपको इसका प्राइस और कौन सी कंपनी इसको बना रही है और कहाँ पे आपको कैसे मिल सकता है, अगर आपको मैं कोशिश करूंगा कि आपको मोबाइल नंबर भी प्रोवाइड करा दूं, ताकि आप आसानी से फोन कॉल करके अपने घर पे ही इसको मंगा सकें। और किस तरह से इसको लगाएंगे दोस्तों, सारी चीजें आपको बताने वाला हूँ। प्राइस,
कौन सा लीटर कितने का पड़ेगा दोस्तों, 100 लीटर कितने का, 200 लीटर कितने का, 500 लीटर कितने का है, हर चीज का प्राइस बताने वाला हूँ दोस्तों। और फिर आपको एक बार बता देता हूँ दोस्तों, ये सोलर गीजर जो है ये आपको इनबिल्ट आता है, इसमें सोलर पैनल लगा हुआ होता है, आपको अलग से कुछ नहीं लगाना है। आप बार बार स्क्रीन पे इमेज देख रहे होंगे दोस्तों, उसी से आप समझ जाइए, ठीक है। आपको अलग से एक्स्ट्रा चार्ज कुछ नहीं करना है, बस आपको सोलर गीजर खरीदना है, उसके साथ सारी चीजें रहेंगी और आप अच्छे से पानी गर्म करके आपको मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आप मेरा अगला वीडियो जरूर देखेंगे, ताकि आपको इसका रेट और इसका इंस्टॉलेशन कैसे करते हैं उसके बारे में पता चल सके दोस्तों। ठीक है दोस्तों, मिलता हूँ अगले वीडियो में। ओके दोस्तों, बाय बाय, टाटा दोस्तों।